ये बिल्ली गलती से इस वॉशिंग मशीन में चली जाती है और इसकी मालकिन इस पर ध्यान नहीं देती है और वॉशिंग मशीन को शुरू कर देती है। आगे इस बिल्ली के साथ क्या हुआ उसे जानने से पहले अगर एक तरफ ये राक्षस तो और देखो। दूसरी तरफ आपकी माँ हो तो आप किसे पसंद करोगे? माँ को पसंद करने वाले लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो प्लीज दोस्तों। माँ के लिए लाइक सब्सक्राइब करने में 1 सेकंड भी नहीं लगेगा। जब इसकी मालकिन मशीन को खोलती है तो वह उसे बहुत बुरी हालत में मिलती है तो इसकी मालकिन तुरंत इसका इलाज कराती है और ये ठीक